बलांगीर कुख्यात अपराधी सान नेगी गिरफ कफ सिरप व्यवसायी सान नेगी को एनएसए लगाई गिरफ कला पुलिस। सान नेगी बलांगीर जड़े निशा व्यवसायी जिले में पुलिस को चैलेंज दे चतुरतार सहित कफ सिरप बेपार करुला। अनेक अपराध भी जड़ित थिला सान नेगी। आज सान नेगी को गिरफ करने पर कोर्ट चालाण करा जायछि। सान एलियास गोविंद नेगी जो बरपाली पड़ार जोटा कफ सिरप सप्लाय करुला टोटाल बलांगीर टाउन ये तार ना गुड़ा केस रही तो से बर्तमान आमर एसपी बलांगीर साहब एनएसए मतलब ये करने सुपारिश करते डीएम कलेक्टर ताकू एप्रूव कर बर्तमान डिटेन करने ऑर्डर हो गत काली आमर सान नेगी को बलांगीर टाउन रु ताकू डिटेन कराई जो तार जो कॉपी पाया कथा ताकू सर्व कराई एवं से ताको मेडिकल नेला टाइम तार किसी तार हेल्थ कंडीशन को देखिक डॉक्टर गोटे दिन एडमिशन कर आज डिस्चार्ज है कि हॉस्पिटल डिस्चार्ज है आम पुणी जेल रे डिटेन करने जेल को पठे।